तो फ्रेंड्स अभी बज चुके हैं सुबह के 9 और आज मैंने बनाया है कढ़ी और भिंडी की सब्ज़ी और रोटी बनाई है और जल्दी से तैयार हो जाती हूँ स्कूल जाने के लिए। और आज मैंने ये प्लांट अपने टेरेस गार्डन से उखाड़ा है, गुड़हल का। ये सिंगल पेटल वाला गुड़हल है, रेड कलर का, और इसको मैं अपने स्कूल ले जाऊँगी और वहाँ ले लगाऊँगी। तो चलिए अब निकलती हूँ मैं स्कूल और वहाँ पर दिखाती हूँ आपको कि मैंने कहाँ पर लगाया है। तो यहाँ पर कुछ बच्चे दूसरे प्लांट भी लेके आए थे अपने घर से। ये केन्या का प्लांट है, तो इन्हें भी आज मैं लगाऊंगी क्योंकि तो फ्रेंड्स बारिश में बहुत अच्छे से प्लांट ये सब जल्दी से लग जाते हैं, तो इसे मैं यहाँ पर लगाती हूँ। और छुपा के मैंने लगाया कि ताकि कोई उखाड़ के ले जा ना सके,